महाकवि दिनकर का प्रसिद्ध काव्य संग्रह है रश्मि रथी। इसका तृतीय सर्ग है कृष्ण की चेतावनी। इसमें पांडवों का मैत्री संदेश श्री कृष्ण दुर्योधन की सभा में जाते हैं, लेकिन दुर्योधन अहंकार से भरा होता है और वह इस संदेश को ठुकरा देता है। इसी पर कृष्ण की गर्जना का वर्णन इस सर्ग में किया गया है। कहते हैं प्रेम में सृजन की शक्ति होती है, लेकिन अहंकार और क्रोध जब आ जाए मनुष्य में, चाहे वो कितना भी शक्तिशाली क्यों ना हो, तो उसके पतन की शुरुआत होती है। तो आइए सुनते हैं, सिर्फ सुनते ही नहीं है, महसूस करते हैं कृष्ण रश्मि रथी के तृतीय सर्ग कृष्ण की चेतावनी, जिसमें महाकवि ने बहुत ही सुंदर शब्दों का चयन करके जीवंत बना दिया है इस काव्य को। तो आइए शुरू करते हैं। वर्षों तक वन में घूम घूम, बाधा विघ्नों को चूम चूम, सह धूप घाम पानी पत्थर, पांडव आए कुछ और निखर। सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखें आगे क्या होता है। मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए। दो न्याय अगर तो आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो, तो दे दो केवल 5 ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम, हम वही खुशी से खाएंगे, परिजन पर असी न उठाएंगे। दुर्योधन वह भी दे न सका, आशीष समाज की ले न सका, उल्टे हरि को बांधने चला, जो था असाध्य साधने चला। जब नाश मनुज पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। हरि ने भीषण हुंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया, डगमग डगमग दिग्गज डोले, भगवान कुपित होकर बोले, जंजीर बढ़ाकर साध मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे, जंजीर बढ़ाकर साध मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे। यह देख गगन मुझ में लय है, यह देख पवन मुझ में लय है, मुझ में विलीन झंकार शकल, मुझ में लय है संसार सकल, अमरत्व फूलता है मुझ में, संघार झूलता है मुझ में, उदयाचल ते मेरा दीप्त भाल, भूमंडल वक्ष स्थल विशाल, भुज पर दिबंध को घेरे हैं, मेनाक मेरु पग मेरे हैं, दीप्ते जो ग्रह नक्षत्र निकल, सब हैं मेरे मुख के अंदर, दृग हो तो दृश्य अकांड देख, मुझ में सारा ब्रह्मांड देख, चर अचर जीव जग क्षर अक्षर, नश्वर मनुष्य सुर जाति अमर, शतकोटि सूर्य शतकोटि चंद, शतकोटि सरित सर सिंधु मंद्र, शतकोटि विष्णु ब्रह्मा महेश, शतकोटि जिष्णु जलपति धनेश, शतकोटि रुद्र शतकोटि काल, शतकोटि दंड धड़ लोकपाल, जंजीर बढ़ाकर साधीन है, हाँ हाँ दुर्योधन बांधीन है। भूतोल भूलोक अतल पाताल देख, गत और अनागत काल देख, यह देख जगत का आदि सृजन, यह देख महाभारत का रण, मृतकों से पटी हुई भू है, पहचान कहाँ इसमें तू है, मृतकों से पटी हुई भू है, पहचान कहाँ इसमें तू है। अंबर में कुंतल जाल देख, पद के नीचे पाताल देख, मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख, सब जन्म मुझी से पाते हैं, फिर लौट मुझी में आते हैं, सब जन्म मुझी से पाते हैं, फिर लौट मुझी में आते हैं। जिह्वा से कढ़ती ज्वाल सघन, सांसों में पाता जन्म पवन, पड़ जाती मेरी दृष्टि जिधर, हंसने लगती है सृष्टि उधर, मैं जभी मूंदता हूँ लोचन, छा जाता चारों ओर मरण, बांधने मुझे तू आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है, बांधने मुझे तू आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है। यदि मुझे बांधना चाहे मन, पहले तो बांध अनंत गगन, सुने को साध न सकता है, तू मुझे बांध के बस सकता है, सुने को साध न सकता है, वह मुझे बांध कब सकता है।
हित वचन नहीं तूने माना, मैत्री का मूल्य न पहचाना, तो ले मैं भी अब जाता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ। तो ले मैं भी अब जाता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ, याचना नहीं अबड़न होगा, जीवन जय या की मड़न होगा, याचना नहीं अबड़न होगा, जीवन जय या की मड़न होगा। टकराएंगे नक्षत्र निकर, बरसेगी भू पर वहनी प्रखर, फन शेष नाग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा, दुर्योधन रण ऐसा होगा, फिर कभी नहीं जैसा होगा, दुर्योधन रण ऐसा होगा, फिर कभी नहीं जैसा होगा। भाई पर भाई टूटेंगे, विषबान बूंद से छूटेंगे, वायश श्रृगाल सुख लूटेंगे, सौभाग्य मनुज के फूटेंगे, आखिर तू भूषाई होगा, हिंसा का पर दाई होगा, आखिर तू भूषाई होगा, हिंसा का पर दाई होगा। थी सभा सन्न सब लोग डरे, चुप थे या थे बेहोश परे, थी सभा सन्न सब लोग डरे, चुप थे या थे बेहोश परे, केवल दो नर न अघाते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे, कर जोड़ खड़े प्रमुदित निर्भय, तीनों दोनों पुकारते थे जय जय, कर जोड़ खड़े प्रमुदित निर्भय, दोनों पुकारते थे जय जय।